खांसी बहुत बड़ा मसला है। मेरे बुजुर्गों को खांसी, मेरी बहादुर बहनों को खांसी, मेरे भाइयों को खांसी, मेरे नन्हे मुन्ने बच्चों को खांसी। चाहे ज़िद्दी खांसी है, चाहे बगलम वाली खांसी है, चाहे खुश्क खांसी है, चाहे पुरानी तो पुरानी खांसी है। इसका हाल चाचे के पास है। आपने काफ़ी शरबत पीती होंगे, 100 वाले, 200 वाले, 300 वाले। ये चाचू का टोटका सिर्फ 3 रुपये। ये 3 रुपये वाला टोटका हम जाओगे तो खांसी को भूल जाओगे। बहन भाइयों को सबको बता दो कि ये चाचू का टोटका खांसी क्यों होती है, कि मौसम की तब्दीली की वजह तो होती है। आप चिकनाहट वाली ये चीज़ें खाते हैं, खांसी हो सकती है। आलूदगी की वजह से खांसी हो सकती है, बुखार की वजह से खांसी हो सकती है। तो आज चाचू ऐसा टोटका लाया है ना कि आप इस्तेमाल करोगे आपको खांसी नहीं हो रही। इसे खुशी में मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। मेरी तरफ से मेरी पाक फौज, बहादुर बहनें, बहादुर भाई और मेरे बुजुर्ग और देखने सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। कि देखो हमारा एक बुजुर्ग है, बहुत ही प्यारा बुजुर्ग, 5 वक्त का नमाजी है। चाचा फौजी तू मेरी खांसी नहीं ना रोकेगा तो फिर मैं तेन चाचा फौजी सदरा छाड़ देना है। तो मैं बाबे के पास गया। बाबे ने बहुत बड़ी बड़ी टोकरी ली हुई, उसमें स्वा और मिट्टी, और बाबा बेचारा गाल नहीं कर सकता सी बहुत ज्यादा खांसी। और मैं के चीज़ बाबे ने खवाई, आज वो ही चीज़ दस रहा। तो एक और भी मेरा दोस्त था जो बैंक में नौकरी करता था, 25-30 किलोमीटर मोटरसाइकिल पे सफ़र करता था। उसने बोला चाचा फौजी हज़ारा शरबत में पी चुका, मेरी खांसी नहीं रुकी। अगर तू खांसी रोक ले तो आपका चाचा फौजी नाम पक्का हो जाएगा। तो उसकी खांसी भी रोक गई। और मेरे मोहल्ले वाले परेशान हैं भाई, बड़े बड़े सिरप और चाचा एक चमची देता है तो खांसी रोक जाती है। तो ये बच्चों के लिए खास कर एक मर्तबा बच्चों को ये चटाएंगे तो खांसी का बच्चों का नाम निशान नहीं होगा। खांसी चाहे दियो जी खांसी है, कोई ऐसी खांसी होती है बंदा बिस्तर में सो जाता है, कौं कौं, उसको रात 4 बजे तक नींद नहीं आती, उसका नाम है जिद्दी खांसी। तो ये जिद्दी खांसी, चाहे बगलम वाली खांसी, कुछ बगलम वाली खांसी होती है, इत्थे बंदा बैठा है पूरा मरला जमीन का खगारा नाल वो मल्ली बैठा होता है। अल्लाह के फजलो करम से ये चीज़ हम जाओगे तो खांसी को भूल जाओगे। तो सबसे पहले क्या चीज़ चाहिए, बड़े गौर से और वीडियो मुकम्मल देखनी है। ये है काली मिर्च। इसके चंद दाने ये देख सकते हैं, 1 2 3 4, ये 5, सिर्फ 5 दाने। आप 200 भरते हैं, मेडिसन का शरबत पीते हैं, खांसी नहीं रुकती। तो ये लौंग है, ये 4 दाने लौंग के डालने हैं, 1 2 3, और ये 4 दाने लौंग के आ गए। इसको बारीक करना है। जिस भाई का मोबाइल नहीं है तो पड़ोसी का हक बनता है उसको बताना कि ये चाचे का नुस्खा है भाई, अगर तेरे को खांसी है तो ये हमजाओ और ये खांसी को भगाओ। इसको बारीक करना। ये आप देख सकते हैं, ये काली मिर्च है और लौंग है। इसका मैंने पाउडर बना लिया, बिल्कुल बारीक कर लिया। और तीसरी चीज़ आपकी आंखों के सामने आप घर में बनाएं और खांसी को जिद्दी तो जिद्दी खांसी को मुकम्मल भगाएं। तो ये आप देख सकते हैं, ये शहद है, चाहे छोटा हो चाहे बड़ा हो, 1 चम्मच शहद, और ये एक ही खुराक होगी। इसको क्या करना है, इसको इसमें डाल देना है और इसको हल करना है। ये देख सकते हैं, ये मजून बन जाएगी आपकी आंखों के सामने। आप इंशाअल्लाह ताला जो शरबत पीते हैं भूल जाओगे। और ये बच्चों के लिए, थोड़ा सा बच्चों को चटाओ और खांसी दोबारा नहीं आने लगी। ये देख सकते हैं, ये देख सकते हैं, ये मजून तैयार है। अगर आपको खांसी है दिन में तो ये चाटे, जैसी चाचा चाटेगा आपने ऐसे करना है, ये बच्चों को चटाएं। और इसका तरीका जो असल तरीका है ये रात का है कि आप सोते वक्त
ये पूरी खुराक जो है ये चाट लें, ऊपर से पानी नहीं पीना, सो जाएं, और ये है कि खुराक आपको खानी पड़ेगी। खांसी अल्लाह के फजल करम से ये ख़त्म हो जाएगी। और ये चाचा आपको खा के दिखा रहा है, ये देख सकते हैं। ये देखो, अल्लाह के फजल करम से खांसी का नाम निशान ही ख़त्म हो जाएगा। मेरी वीडियो को ज़्यादा तो ज़्यादा लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह निगहबान।